HVAC टेक्नोलॉजी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों ये आप देख रहे हैं, हम गेट वाल के हैंडल को मुसलसल घुमा रहे हैं, लेकिन ये पानी को ऑपरेट नहीं कर रहा और ये बिल्कुल ही सॉफ्ट घूम रहा है। उसकी वजह है कि जो इसकी स्टीम है, रॉड भी इसको कहते हैं, ये जो रॉड है ये स्टीम, इसकी स्टीम वो टूट चुकी है, जिसकी वजह से ये जो सीट है, जो इसका गेट है, उसको ऑपरेट नहीं करे। हम इन नट बोल्ट्स को खोल के हम आपको दिखाएंगे कि इसकी स्टीम कहाँ से टूटी है। तो अब हम इसको खोलते हैं, इसको लैदा करेंगे। अब हम इसकी जो वॉल के नट बोल्ट है वो खोल रहे हैं। ये आप देख रहे हैं, ये इसकी सीट है या इसको गेट कहते हैं, ये इसकी स्टीम टूट चुकी है। ये क्यों टूटी है? इस वॉल में स्केल ज़्यादा आ जाती है तो फिर ज़्यादा ज़ोर लेता है। अब हम इसकी सर्विस करेंगे। इसको हम केमिकल में कुछ देर के लिए डुबो के रख देंगे ताकि इसकी डीस्केलिंग हो सके। 2 वाल हम खोलेंगे, दोनों को इसमें डाल देंगे। ये आप देख रहे हैं, तो इसकी अच्छी तरीके से डीस्केल हो जाएगी। इस पानी में HCl मिला पानी है, मिक्सचर है इसका। थोड़ी देर बाद हम इसको दोबारा निकाल के देखते हैं कि इसकी डीस्केलिंग की एक वाल जो हमारा वो साफ़ हो चुका है, उसको हम फिटिंग के लिए ले जाए। दूसरा ये वाला, अब हम इसको चेक करते हैं। ये आप देख रहे हैं, इसमें अभी हार्ड है इसकी स्केल। अभी इसको कुछ देर के लिए और रखेंगे इसमें। उसके बाद हम इसकी फ़िटिंग, गैस किट वगैरह, जो भी इसकी फिनिशिंग वगैरह, हम इसकी फिनिशिंग कर चुके हैं। अंदर से इसकी सफाई हो चुकी है जहाँ पे ये सीट बैठती है। तो अब हम इसकी जो सीट को हम इसका रॉड चेंज करेंगे। ये आप देख रहे हैं, ये रॉड हमने इसमें से निकाल दिया है। ये आप देख रहे हैं, ये जो स्टीम है इसकी जो टूट गई थी, डैमेज हो गई थी। तो अब हम इसको चेंज कर, स्टीम इसकी जो नई जो स्टीम टूट गई थी वो नई ले चुके हैं। हम इस गेट के साथ इसको फिट करेंगे और आपको दिखाएंगे ये किस तरीके से फिटिंग की जाती है। दोस्तों सबसे पहले हम इसके थोड़ी थोड़ी ग्रीस लगा लेंगे इसको लुब्रिकेशन के लिए, कि ये आसानी से रवां हो सके इसकी जो स्टीम है। उसके बाद हम इसको फिटिंग के लिए रेडी करेंगे। तो दोस्तों अब हम इस स्टीम को वॉल की बॉडी में इसको लगा देंगे। उसके बाद इसकी हम पहले इसकी अच्छी तरह सफाई कर लें, इसकी बॉडी की अंदर की साइड से, और जो भी मिट्टी वगैरह इसमें जम चुकी है उसको हम साफ़ कर लें। उसके बाद हम इसकी स्टीम को इसकी बॉडी में लगा देंगे। वो मैं दिखाता हूँ वो किस तरीके से लगाते हैं। तो इसके लिए हमें अच्छी तरीके से इसकी सफाई कर लेनी चाहिए, ताकि ये बाद में यही मिट्टी इसमें पानी की सूरत में जंग वगैरह बन जाता है, जिससे ये हमारा वॉल जाम हो जाता है और वो बाद में ऑपरेट करना मुश्किल होता है। तो हमने इसकी अच्छे तरीके से सफाई कर ली है। तो अब हम इसको कपड़े से या किसी भी डस्टर से इसको अच्छे तरीके से साफ़ करके, तो इसके बाद हम इसको ग्रीस वगैरह इसमें की लगाएंगे स्टीम को। तो इसके गेट की भी सफाई कर लें अच्छे तरीके से। इसको हमने HCl में डुबो के अच्छे तरीके से इसकी सर्विस कर चुके हैं पहले ही। तो अब हम इसको जितनी भी इसकी मिट्टी वगैरह, डस्ट वगैरह, इसको साफ़ कर लेंगे। उसके बाद हम अब इसकी सफाई कर चुके हैं तकरीबन। अब हम इसको ग्रीस लगा के अच्छे तरीके से, ताकि ये ज़्यादा पावर ना ले इसको ऑपरेट होने में। देख रहे हैं, इस तरीके से हमने जस्ट रॉड को इसके अंदर लगा देंगे। ये आप देख रहे हैं, ऊपर से हमारा जो रॉड है वो बाहर, जो स्टीम है वो बाहर आ जाएगी। स्टीम रॉड भी इसको कहते हैं। तो इसके बाद हम ये वाले नट बोल्ट्स पहले टाइट कर चुके हैं और उस पर वाले हम इसके नट बोल्ट को टाइट करेंगे। इसको आपने हमेशा ऑपोजिट बराबर रख के इसको टाइट करना है, तमाम बोल्ट को। इसके आगे हम ये इस गेट को लगाएंगे। ये जो रॉड होता है ये गेट के दरमियान में जो जगह होती है उसमें चला जाता है, और जिस वजह से हमारा जो वॉल है वो ऑपरेट होता है। अब हम इसके तमाम बोल्ट्स को अच्छे तरीके से बराबर रख के चेक कर लेंगे टाइट्स, इसके जो ग्लैंड है, ग्लैंड। उसके बाद हम इसके अपर ग्लैंड को अच्छे तरीके से टाइट कर लेंगे।
ये नट बोल्ट आपने ज़्यादा टाइट नहीं करने, इसको जस्ट कि तब ज़रूरत पेश आती है अगर पानी की लीकेज वगैरह हो ज़्यादा, तो फिर इसको टाइट करते हैं उस हिसाब से। लेकिन अभी आपने इसको जस्ट ज़्यादा पावर नहीं लगानी टाइट करने में। तो अब हम इसका गेट भी लगा चुके हैं। इसके बाद हम इसका व्हील लगाएंगे और फिर इसको फिटिंग के लिए लेके जाएंगे। दोस्तों ये अब हम इसका व्हील लगा रहे हैं। व्हील लगाने के बाद इसकी हम फिटिंग के लिए इसको रेडी कर देंगे। गैस्केट वगैरह तैयार की हुई है हमने, वो भी दिखाएंगे आपको किस तरीके से करते हैं। तो इसके बाद हम इसकी गैस्केट वगैरह तैयार करके इसको दोबारा फिटिंग करेंगे। अब हम जो दूसरा वाल खोला है, जो सेकंड वॉल है, उसको चेक करेंगे कि उसमें उसकी सफाई कैसी हुई है। वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं इसकी अंदर से तो सफाई हो चुकी है। उसके बाद हम इसको भी बंद करेंगे। ये आप देख रहे हैं इस जगह की सफाई करनी है आपने प्रॉपर, और गैस किट वगैरह इस पर बैठती है। इसकी सफाई आप अच्छे तरीके से करेंगे तो हमारी लीकेज रुकेगी पानी की, वरना हाई प्रेशर होता है। इस रबड़ की गैस किट को हम तैयार करेंगे, इसके ऊपर हम निशान लगाएंगे। उसके बाद ये आप देख रहे हैं हम इस पर जो होल करेंगे वो एक होल सा की मदद से इस पर सुराख करेंगे गैस किट पे। इसको हम अच्छे तरीके से निशान लगा लेंगे। उसके बाद ये आप देख रहे हैं हमने निशान लगाया। तो गैस किट की तैयारी करने के बाद हम इसको फिटिंग के लिए तकरीबन हमारा रेडी होगा। अब हम इसको होल से की मदद हैमरिंग करके इसको आहिस्ता आहिस्ता से, रबड़ की ये गैस किट है तो इसकी हम गैस किट बनाएंगे। ये आप देख रहे हैं इसको निशान के ऊपर रख के सेज साइम जो बोल्ट का साइज़ है वही हमने जो इसका होल सा वो यूज़ करना है। ये आप देख रहे हैं, आप हल्का हल्का इसको हिट करेंगे तो ये रबड़ की गैस किट है, ये आसानी से बन जाएगी। इसमें आपने निशान अच्छे तरीके से लगाने हैं। अगर इसकी बोल्ट वगैरह सारे सामने आने चाहिए गैस किट के जो सुराख हैं उनके, वरना आपको फिटिंग के दौरान प्रॉब्लम होगी। तो जैसे ही हम इसकी फ़िटिंग करेंगे उसके बाद हम इस जहाँ पे ये गैस किट लगाई जाएगी वहाँ पे हम ग्रीस वगैरह लगा देंगे अच्छे तरीके से। तो ये हमारी तकरीबन तैयार हो गई है गैस किट। अभी मैं आपको दिखाता हूँ तमाम सुराख हैं जो उनके, वो जितने भी होल हैं बोल्ट के लिए वो खुल चुके हैं, सुराख हो गए हैं। ये आपको मैं अभी दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं ये हमारा जो गैस किट तैयार हुई है, ये हमने इसकी गैस किट तैयार की है। एक साइड से आपने इसको, ये आप देख रहे हैं जो हमने इसकी साइड एक बनाई है साइड, इसको हमने पकड़ने के लिए यहाँ से गैस किट को ये रखा है कि हम इसको हैंड कंट्रोल कर सकें। अब हम इसके अच्छी तरीके से सफाई करके यहाँ से हम इसको इसके साथ ग्रीस के साथ चिपका देंगे। ये आप देख रहे हैं हम इसको थोड़ी थोड़ी आहिस्ता आहिस्ता से ग्रीस लगाएंगे। ये जस्ट हम सिर्फ इसलिए लगा रहे हैं कि ये हमारे जो गैस किट है उसको, ये आप देख रहे हैं इस गैस किट को लगाने का मकसद है कि ये इसको कवर कर लेता है, इसको हैंग कर देते हैं हम इसके ऊपर स्ट्रेट। गैस किट को अगर हम ग्रीस लगा देंगे तो ये इसके साथ चिपक जाएगी। अब हम इसके सामने जो वाल तैयार किया, अब हम इसको जिसकी स्टीम रॉड उठा तो उसको हम चेंज करके इसको लगा देंगे। आप देख रहे हैं अब हम इसमें इस लगा दिया वाल को। उसके बाद हम इसको दोबारा परेड करके भी आपको दिखाएंगे।
इसको आपने तमाम नट्स बोल्ट को ऑपोजिट टाइट करना है, एक साइड से सारे बोल्टों को टाइट नहीं करना, हमेशा आप ऑपोजिट बोल्ट नट बोल्ट को ही टाइट करें। आप देख रहे हैं हमने सब नट बोल्ट को लगा के टाइट कर लिया। ये आप देख रहे हैं ये पहले बिल्कुल आसानी से घूम रहा था, लेकिन अभी आप देख रहे हैं ये, इसका मतलब है कि अब जो इसके साथ कनेक्टेड है, अब हम दूसरा जो सेकंड वॉल है वो फिटिंग के लिए लेके जा रहे हैं। तो अब ये देख रहे हैं इसकी सीट भी इसके अंदर जो बैठेगी वो भी इसमें लगा दी है। तो अब हम इस वॉल को फिट कर रहे हैं। इसकी गैस किट हम इसकी जेन्युइन गैस किट ठीक थी, इस वजह से हमने इसको वही गैस किट पे जो इसके साथ ही थी वॉल के, हमने उसको ही प्रॉपर लगा दिया। तो अब हम इसको सारे नट बोल्ट लगा देंगे, उसके बाद हम इसको नट बोल्ट को टाइट करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से वॉल की अगर आपने सर्विस करनी है, इसकी सीट की सर्विस करनी है, तो इस तरीके से सर्विस की जाती है। तो इसका स्टीम रॉड आप सिर्फ ऊपर वाले दो जो बोल्ट्स हैं ग्लाइंड बोल्ट, उनको खोल के आप इसकी स्टीम वगैरह को चेंज कर सकते हैं। तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। अब इन तमाम नट बोल्ट को अच्छे तरीके से टाइट कर देंगे, तो जिसकी वजह से हमारी पानी की लीकेज नहीं होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।